अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में बर्फ़बारी शुरू हो चुकी है। ये आज़ाद कश्मीर का एक बहुत ही ऊंचा तरीन मुकाम है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत शदीद बर्फ़बारी शुरू हो चुकी है। दोस्तों, आज के इस व्लॉग में मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत और ज़बरदस्त जगह दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हमारे साथ हैं यहाँ पे असद भाई। आज इनके साथ हम जा रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। कैसे हैं दोस्त, सब खैरियत से होंगे सारे। और दोस्तों, आज आपको हम बर्फ़ में बहुत एंजॉय करवाएंगे, बहुत अच्छी अच्छी जगह आपको दिखाएंगे। अभी बहुत ठंड पड़ रही है। यहाँ पे तकरीबन माइनस जो है 20 पे इस वक्त दर्जा हरारत है। इस वक्त हम सतह समुंदर से 8000 की बुलंदी पर हैं। और ये मैं आपको एक और बात बताऊं कि ये जगह जो है तकरीबन जो है मरी से भी ऊंची जगह है। मैं आपको ऊपर वाली जगह पे जाके दिखाऊंगा कि ये जगह कितनी ऊंची है। अभी ये उधर आप देख सकते हैं, ये आप सामने देख सकते हैं, ये जो इंडिया के पहाड़ हैं, ये पीछे इसके आप देख सकते हैं, ये इंडिया है, ये बॉर्डर एरिया है। दोस्तों, भाइयों बहुत ठंड है, बहुत ठंड। अभी माइनस पे है, बहुत ठंड है, बहुत ही हैवी ठंड। और मैं और मुबशर खाजा गुलाम मुबशर, अभी मैं गिरने वाला था लेकिन बच गया हूँ अल्लाह की करम से। मैं और राजा मुबशर अभी जा रहे हैं। तो आपके लिए हम अभी कम से कम 3 किलोमीटर पैदल चल रहे हैं और अभी हमने तकरीबन 10 से 12 किलोमीटर पैदल चलना है। आए आगे आपको हम गेस्ट हाउस भी दिखाते हैं, जो कि हुकूमत की तरफ से यहाँ पे बना हुआ है। आप यहाँ पे स्टे भी कर सकते हैं। रहीम नजरीन, अब हम 2-3 किलोमीटर चल के आगे फिर आपसे बात कर रहे हैं। ये देखें, ये बहुत ही प्यारी जगह है और इस जगह का नाम है मुजफ्फराबाद में डन्नक चिली आज़ाद कश्मीर में। बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत जगह है। आप इधर आएँ, आप इधर से बहुत लुत्फ़अंदोज़ होंगे। इधर 2 से 3 फुट भी बर्फ़ पड़ती है। आज थोड़ी कम पड़ी है लेकिन आगे इंशाल्लाह ज़्यादा पड़ेगी। दिसंबर में भी 2-3 फुट पड़ी थी, आगे भी पड़ेगी। और इधर ज़्यादा से ज़्यादा आप आएँ, आपको बहुत एंजॉय करेंगे। इधर गेस्ट हाउस भी है, सरकार ने बनाया है। इधर आप आराम से रह सकते हैं, लकड़ी शकड़ी नहीं है। बहुत एंजॉय करते हैं इधर, अपना बंदा खाना शाना बनाए, सब कुछ चाय शाय सब कुछ बना के बहुत ही बंदा एंजॉय करता है इधर। मेरे प्यारे नजरीन, ये है गेस्ट हाउस जो सरकार की तरफ से बनाया गया है। बहुत ही प्यारा गेस्ट हाउस है। मुबशर भाई आपको इसके बारे में और भी मालूमात देंगे। आस्ता आस्ता आप हमारे साथ बने रहिए। इसको हम आपको फ्रंट से भी दिखाते हैं। फ्रंट से भी आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लोकेशन है। इस वक्त यहाँ पे धुंध ही धुंध है। मुबशर भाई अगर कहें तो मैं आपको लगा के दिखाऊं। यहाँ पे एक गुड्डा एक लगा दें आप। ये देखें, मैं आपको गुड्डा लगा के दिखाता हूँ। ये ठंड तो बहुत पड़ रही है लेकिन क्या करें, इसे हमारी ज़बान में गुड्डा कहते हैं। इसे हम अपनी ज़बान में गुड्डा कहते हैं। और सुकून हो जाता है बंदा। ये देखें, मुझे नींद आ रही है लेकिन इधर सो तो नहीं सकता हूँ मैं, ना कोई कंबल है ना रज़ाई है। कैसे सोऊं, बहुत ठंडी बर्फ़ है। किशोर भाई ने मुझे ठंडा कर दिया है। अब इनका काम है मुझे आग जला के देना।
नाजरीन ये देख सकते हैं आप, हमारे पीछे ये गेस्ट हाउस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ी खूबसूरत सी जगह है। यहाँ पे अभी भी बड़ी तेज़ बर्फ़बारी हो रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है और बड़ी प्यारी लोकेशन है ये। सुकून माहौल है, पुरसुकून माहौल है इधर। और ये मुजफ्फराबाद से बहुत ही करीब है। और अगर आप रावलपिंडी की तरफ से आते हैं तो ये तकरीबन आपको मुजफ्फराबाद से भी करीब पड़ती है ये जगह। क्वाले से ऊपर ये सीधी रोड आती है। क्वाले से ऊपर आपको आधा घंटा लगेगा। क्वाले से ऊपर 13 किलोमीटर है, सिर्फ 13 किलोमीटर। और आप मुजफ्फराबाद की तरफ से आएँ तो मुजफ्फराबाद की तरफ से आपको 1 घंटा लग जाएगा। तकरीबन ये 35 से 40 किलोमीटर है। और बहुत ही प्यारी प्यारी जगह आते हुए आप देखेंगे, इंजॉय करेंगे। ये अब आपको मुबशिर भाई दिखाएंगे। ये इसको आप मेज़बान में सरू कहते हैं। इसके ऊपर बर्फ़ कैसे पड़ी है, कितना प्यारा नज़ारा है। मुबशिर भाई दिखाएंगे। यहाँ पे अभी भी बर्फ़बारी हो रही है। देखें बर्फ़बारी अभी तेज़ हो चुकी है। ये देखें यहाँ से आप इंटर हो सकते हैं इसमें। ये इसका गेट है। इस जगह का नाम है डन्नक चिली। और ये तकरीबन डिंगाकोट एक दरबार है उसके पास ही है, शायद आपको पता भी हो। दोस्तों यहाँ पे अभी हम बनाने वाले हैं बर्फ़ का गोला। यहाँ पे आप देखें कि सही बड़ा सा गोला हम बनाएंगे। ठंड तो बहुत बढ़ रही है नज़रीन। मुबशिर भाई मेरे हाथ भी बहुत ठंडे हो रहे हैं। आप पकड़े में बनाता हूँ, आप यहाँ से वीडियो को 1 मिनट पकड़े में बनाता हूँ। दोस्तों तो आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो हमें इजाज़त दें। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें और असद भाई इनको बाय बोल दें। खुदा हाफिज़, बाय बाय। अगली वीडियो पे आपसे मिलेंगे। बाय बाय।